हेलो, नमस्कार दोस्तों। आज हम एचएलसी मशीन की एटीसी सर्विस करेंगे। इसमें क्या था कि ये जब हमने एटीसी खोली थी तो इसमें ये रोलर हमें टूटा हुआ मिला था। ये केएम शाफ्ट है, केएम शाफ्ट का रोलर है, ये हमें टूटा हुआ मिला, जिसको हम अभी रिप्लेस करके दिखाते हैं आपको। ये रहा रोलर और ये नया रोलर है। इसको अभी हम यहाँ पर लगाएंगे। अभी आपको दिखाता हूँ मैं, इस जगह पे ये लगेगा। इस तरीके से कुछ फिटिंग होगी। ये रहा एटीसी गियर बॉक्स एचएमसी मशीन का। ये इस तरीके से हम घुमाते तो सामने देखिए और एटीसी आर्म मूव कर रही है। इस तरीके से वर्क करता है। तो अभी आपको दिखाते हैं इसको निकाल के बाहर। इसके नीचे कैसा होता है कि हमने इसको बाहर निकाल लिया। इसमें ऑयल भरा हुआ है और ये नीचे से कुछ इस टाइप का होता है, इस टाइप से। तो अभी हमने इसका रोलर वगैरह चेंज कर लिया है और हम इसकी केम शाफ्ट को दोबारा फिट करते हैं। तो इसको फिट करने का थोड़ा डिफ़िकल्टी है और जैसे कि हम इसको अभी फिट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए, इसको क्या करना पड़ता है ना, वो जो शार्प ये जो गियर है इसको घुमा के और इसके साथ बैठाना होता है। अभी ये बैठ नहीं रहा है क्योंकि इसमें दो बेयरिंग होते हैं। वो नीचे बॉडी में बेयरिंग सीटिंग में बैठाने होते हैं। एक रोलर इसके साइड में, ये स्लॉट जो डिजाइन से कटा हुआ है ना, इसमें बैठाना होता है। और एक रोलर वो आर्म में डालना होता है। ये थोड़ा डिफ़िकल्ट है, लगा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं हमारे बंदे। मैं आपको थोड़ा तो इसमें दोस्तों प्रॉब्लम क्या आ रही थी ना, जैसे ही हम एटीसी आर्म को मूव करा रहे थे, मतलब पिन चेंज कर रहे थे, तो इसमें अबनॉर्मल साउंड आ रहा था। अबनॉर्मल साउंड के साथ साथ ही बीच में स्टक हो जा रही थी, अटक जा रही थी। तो जिसके कारण हमें गियर बॉक्स खोलना पड़ गया। गियर बॉक्स खोला था तो जो स्टार्टिंग में मैंने आपको रोलर दिखाया था वो रोलर हमें टूटा हुआ मिला, जिसकी वजह से हमें ये रोलर चेंज करके दोबारा हमें सॉफ्ट फिटिंग करनी पड़ रही है। और जब हम ऐसा कोई बड़ा काम करते हैं तो एज एटीज पूरी सर्विस ही कर देते हैं, क्योंकि ये बार बार रोज़ रोज़ तो खोलने वाला पार्ट है नहीं। एटीसी काफ़ी टाइम बाद खुलती है या अब नॉर्मल कुछ अब नॉर्मलिटी वगैरह होती है तो तब खोला जाता है। अब देखिए, इसको हम बैठाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें क्या है, इसकी बॉडी की जो बेयरिंग फिटिंग होती है उसमें इसको बैठाने में थोड़ा टाइम लगता है। बाकी ऐसा कोई रॉकेट साइंस तो इसमें है नहीं, बस इसकी सेटिंग का ही थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ता है हमें। अगर सेटिंग वगैरह सही बैठ जाती है और एक बार में फिटिंग हो जाती है तो काफ़ी अच्छा रहता है। कोशिश हम भी यही कर रहे हैं कि एक बार में बैठ जाए। और देखिए, ये फिट तो कर दिया है, पर क्या है कि जैसे ही इसको हल्का सा हिलाते तो ऊपर बाहर आ जा रहा है। तो ऐसा इस तरीके से कुछ नहीं करना है। करना है तो प्रॉपर करना है। ये भी मैंने वीडियो स्टॉप करके दोबारा चालू करी है, क्योंकि इस टाइप अगर इस तरीके से मैं वीडियो अगर कंटिन्यू बनाऊँगा तो ये काफ़ी लंबा वीडियो, 1-1.5 घंटे का वीडियो हो जाएगा, क्योंकि इस काम को करने में काफ़ी लंबा समय लगता है। देखिए, अब बैठ गया पूरी तरीके से। ये इसका थोड़ा मूव करा के देखेंगे कि मूव कर रहा है नहीं कर रहा है। और देखिए, ये भी हाथ डाल के चेक कर रहे थे। ये बैठा नहीं है। तो अभी एक्सल 400 का एटीसी गियर बॉक्स है।
देखिए तो पूरी तरह ऑयल में डूबा रहता है। इसमें ऑयल होना बहुत ज़रूरी है, अगर ऑयल नहीं होगा तो बहुत दिक्कत आएगी। ये देखिए बैठ गया है। अब ऊपर का बेरिंग सेटिंग लगा देते हैं। ठीक है, अब कवर लगाने की बारी है। इस तरीके से साफ सुफ करके कवर बैठाना पड़ता है, क्योंकि इसमें देखिए ओरिंग कोड लगा हुआ है। अगर ये हल्का सा भी लीकेज होता है तो काफ़ी ऑयल बाहर निकलता है। इस देखिए इस तरीके से इसको कवर लगाया जाता है। ये पूरा प्रॉपर बैठना चाहिए। डबल पिन वगैरह होती है, डबल पिन के होल में अगर मैच कराएंगे तो एक बार में आसानी से बैठ जाता है। जैसे कि देखिए बैठ गया है, और डबल पिन थोड़ी हो जाती है। ये देखिए तो पूरी तरीके से बैठ गया है। मतलब प्रॉपर बैठना चाहिए। प्रॉपर अगर एक बार में बैठ जाए तो ज़्यादा अच्छा, नहीं तो इसको बाद दोबारा खोलो तो ज़्यादा दिक्कत आती है। इस देखिए पूरा बैठ गया। अब इसकी बोल्टिंग कर जा रही है। इसको बोल्ट लगा के पूरा टाइट कर देंगे हम। वीडियो थोड़ा मैं रोक रोक के बना रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं कंटिन्यू वीडियो बनाऊँगा तो ये काफ़ी लंबा हो जाएगा। देखिए इस तरह से हैमर से पूरा बैठाया जाता है। मेटल हैमर का ही यूज करना है। अगर आप मेटल हैमर यूज करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसकी जो बॉडी होती है कास्टिंग की होती है एक तरह से, और टूटने का ज़्यादा खतरा रहता है। अगर ये बैठ गया आसानी से तो अच्छी बात है। कुछ इस तरीके से एलएमटी से टाइट वाइट कर देते हैं। टाइट कर दिया प्रॉपर। अब इसमें ऑयल फिलअप भी करना पड़ेगा, क्योंकि ऑयल हमने निकाला था काम करने के लिए। तो अभी ऑयल फिलअप करते हैं। ये लास्ट बोल्ट है, मेरे हिसाब से लास्ट बोल्ट टाइट कर देते हैं। ये जो पॉइंट खोल रहे हैं हम, ये पॉइंट से क्या है कि जो सामने एटीसी लगी है तो उसको घुमा के उसकी होम पोजीशन पे सेट किया जाता है। देखिए इसमें एक बोल्ट टाइट करके कुछ इस तरीके से एटीसी को घुमाएंगे। आप देख पा रहे हो हाथ के साइड में एटीसी घूमती हुई नज़र आएगी आपको। आप थोड़ा ध्यान से देखिए, वो देखिए घूम रही है। तो पूरा एक राउंड घुमा के इसलिए देखना होता है कि हमने जो रोलर वगैरह डाला है वो प्रॉपर काम कर रहा है नहीं कर रहा है। क्या पता आर्म स्टक हो गई हो अचानक, प्रॉपर अलाइनमेंट ना हो, तो इस वजह से हमें ऐसे मैनुअली घुमा के देखना होता है। वो देखिए सामने आपको दिख रहा होगा वो वहाँ पर अभी हमने होम पोजीशन पे खड़ी कर दी घुमा के। अब हम इसका बोल्ट खोल लेते हैं दोबारा। ये हमने बोल्ट खोल लिया और इसके ऊपर का हेड कैप लगा दिया। इधर अभी हमें सर्वो मोटर लगानी है। सर्वो मोटर के बोल्ट खोले हुए साथ साथ खोल रहे हैं, थोड़ा काम फास्ट हो जाए, नहीं तो ब्रेक डाउन काफ़ी लंबा हो जाता है। ये सब काम प्लान वर्क में किया जाता है तो ज़्यादा अच्छे से रहता है। ये देखिए सर्वो मोटर फिटिंग मेंट हो रहा है। देखिए इसके बोल्ट लगाए जा रहे हैं। इधर सर्वो मोटर फिटिंग हो रही है, उधर उसका मैनुअली आर्म जो घुमाते हैं उसके शाफ्ट का हेड कैप लगाया जा रहा है, उसके बोल्ट टाइट हो रहे हैं। तो अब इसमें गियर ऑयल डाला जा रहा है। ये लुब्रिकेशन रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसमें अबनॉर्मलिटी होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो इसमें क्या है कि गियर ऑयल 20W40 डालते हैं हम। अब इसके साथ इसकी टेस्टिंग करते हैं। जैसे कि अभी तो मशीन ऑन हो रही है हमारी, ये मशीन ऑन कर दी हमने। तो
अभी मशीन ऑन करके देखते हैं क्या प्रोसेस है। ये कह रहा है कि टूल चेंज करो। ये देखिए आर्म अभी घूमे हैं बट अपनी होम पोजीशन पे नहीं है। तो पहले हम इसकी होम पोजीशन सेट करेंगे। ये सिस्टम को दबा के पीएमएम में जाके पैरामीटर में जाके यहाँ पर इसकी वैल्यू हम डाल देंगे। यहाँ पर 1001 होता है, यहाँ 0 खाली एंटर करेंगे तो सारी वैल्यू 0 हो जाएगी। जिससे ये एचएमसी मशीन की एटीसी आर्म जो होती है उसकी पोजीशन जो होती है उसको हम पोजीशन बुला देते हैं। अभी हमने पोजीशन बुला दी है, मशीन की पावर ऑफ कर देते हैं और अभी मशीन की पावर ऑन की है। तो अभी अब पहले पोजीशन बुलाई थी, अब पोजीशन को डालनी पड़ेगी आर्म को हम पोजीशन करके। तो अभी हम पोजीशन डाल देते हैं। तो सिस्टम दबाया, पीएमएम अलार्म में जाना पड़ेगा हमें। पीएमएम की सेटिंग में जाते हैं। ये भी हमने उसकी एग्जिट पोजीशन चेक करी थी, जहाँ अभी हम आए हैं यहाँ पर। अब 1 0 0 0 5 टाइम 0 और लास्ट में 1 करके इनपुट दबा देंगे तो इसकी होम पोजीशन ऐसे मिल जाएगी। फिर पावर ऑफ कर देते हैं, अगेन पावर ऑन करेंगे। पोजीशन बुलाने के बाद भी पावर ऑफ करनी है, पोजीशन डालने के बाद भी पावर ऑफ करनी है। पोजीशन डालने के लिए पीएमएम सिस्टम को दबा के पीएमएम में जाना है, पीएमएम को जाके पैरामीटर में जाना, पैरामीटर को जाके 11 नंबर के पैरामीटर में जाके वहाँ 1 0 0 0 0 1 होगा तो पहले 0 डाल के एंटर करके उसे बुला देना है। बाद में 1 0 0 0 0 डाल के 1 डाल देना है, उससे पोजीशन मैच आ जाएगी। अभी हमने आर्म को घुमा के देखते हैं। ये देखिए आर्म हमारी घूम रही है और होम पोजीशन पे आके खड़ी हो रही है। अभी तो हम मैनुअली घुमा रहे हैं। ये और अभी इसका प्रोग्राम बना देते हैं। ये भी मैनुअली घुमाएं और इसका प्रोग्राम बना रहे हैं। वीडियो को थोड़ा स्किप करके इसलिए दिखाना पड़ता है, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। अगर पूरी वीडियो कंटिन्यू दिखाएंगे तो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए हमें स्किप कर करके बनाना पड़ता है। ये देखिए अभी हमने प्रोग्राम बना दिया और आर्म पोजीशन पे आ रही है, घूम रही है, अपना टूल चेंज कर रही है। तो इस तरह से एटीसी आर्म की सर्विस करनी पड़ती है। एटीसी आर्म सर्विस करने के बाद इस तरह से प्रोग्राम बना के चेक कर